एक रसीला आम का पेड़ शांत नदी के किनारे पर खड़ा है, जिसकी शाखाएं पके फल से लदी हैं। एक चंचल बंदर एक शाखा पर बैठा है, जो शुद्ध आनंद के साथ एक रसीले आम का आनंद ले रहा है। बंदर का चेहरा शुद्ध आनंद बिखेरता है, क्योंकि वह हर रसीले टुकड़े का आनंद लेता है। नदी की गहराई से एक बड़ा मगरमच्छ निकलता है, जिसकी आंखें नदी के किनारे पर टिकी हैं। एक बंदर मगरमच्छ को आम बढ़ाता है। दोस्ती का इशारा। मगरमच्छ कहता है, धन्यवाद। मगरमच्छ गुफा की गहराई में मगरमच्छ की पत्नी बैठी है। उसकी निगाह क्रोध और लालच से भरी हुई है। गुफा के फर्श पर खाए गए आमों के बिखरे हुए अवशेष पड़े हैं, जो लालची इच्छाओं की एक स्पष्ट याद दिलाते हैं। उसकी मांग नम हवा में गूंजती है, मुझे बंदर का दिल लाओ।